माताएं विधवा हो गई, कुछ बच्चे अनाथ हो गए। नशा हमारा नाम है, बर्बाद कर देना हमारा काम है। मैं शराब हूँ शराब, पहले लोग मुझे पीते हैं और फिर मैं लोगों को पीती हूँ। मेरा नाम तबा, मेरा दूसरा नाम डाकू, और ये मेरा बेटा जो दिल का बहुत शौक है। मैं तुम्हारा पीछा इनसे छुड़ा कर ही रहूंगी, अगर ये चाहे तो एक झटके में ही तुम्हारा पीछा छोड़ सकते हैं। अरे एक झटके में तो क्या, तुम 7 झटकों में भी हमारा पीछा नहीं छुड़ा सकते, क्योंकि इन्हें हमारा सेवन करने में अत्यंत मजा आता है और इन्हें हमारी लत लग चुकी है। क्या हमें राम प्रसाद समझ के रखा है? पिछली बार तो मुझे छोड़ने का वादा किया था और अब फिर से मुझसे लगा लिया। तुमने समझाया था क्या उन्हें? हाँ मैं गई थी उसके पास उसे समझाने। तो क्या तुम्हारी बात मानी थी उसने? हाँ उसने वादा किया है कि वो ये त्याग देगा। अरे ओ मूर्ख मनुष्य, तू जितनी भी कोशिश कर ले परंतु तू इनसे हमारा पीछा नहीं छुड़ा सकता। मैं तुम्हारा पीछा इनसे छुड़ा कर ही रहूंगी और तुम्हारी बुराइयों के बारे में इन्हें बताकर ही रहूंगी और निवेदन करूंगी कि वो तुम्हें त्याग दें। तो आत्मा ने मनोहर से कहा कि शराब पीने से उनका लिवर खराब हो जाता है और शराब पीने वाले व्यक्ति के घर में इतने कष्ट होते हैं। वह अपनी माता को माता नहीं समझता, पिता को पिता नहीं समझता, बहन को बहन नहीं समझता। अखबार पढ़ती हो क्या? हाँ मैं पढ़ती हूँ अखबार। तो ये भी सुना होगा कि जितने भी गलत काम होते हैं वो सारे मेरे ही कारण होते हैं। मैं मनुष्य को मानसिक शारीरिक आर्थिक इन तीनों गुणों से बर्बाद कर देती हूँ परंतु फिर भी वो मुझे नहीं छोड़ते। मेरा नाम तंबाकू है, मेरा दूसरा नाम डाकू है। संसार में होने वाली सभी बीमारियों का कारण मैं हूँ। कैंसर भी मुझसे ही उत्पन्न होता है और जिस व्यक्ति को मेरी लत एक बार लग जाए वो मेरी लत नहीं छुड़ा सकता। ये तुम्हारी गलत फहमी है। ये मेरा बेटा है जो मुझसे भी ज्यादा खतरनाक है। अरे बेटे अपने बारे में तो बताओ। अरे ओ मूर्ख मनुष्य, मैं पाउच हूँ पाउच, जिसमें छिपकली की चमड़ी और खतरनाक अल्कोहल पाया जाता है जिसकी सेवन करने से मनुष्य एक बार में ही खत्म हो जाता है। ऐ शराब मैंने तुझे कितना पिया, घर वालों ने बहुत समझाया, मैं तुझे फिर भी पीता रहा। तूने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी और आप लोग भी इसे मत पीना और ना पीने पीड़ी। और अपने भारत को नशा मुक्त भारत बनाकर ही रहेंगे।